औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज आप लोग के कहने पे मक्खा चीनी का रेवड़ लाया हूँ और एक राजनपुरी नकोड़ वाली सारी मुंडियाँ वो लाया हूँ। सबसे पहले मैं आज यू फ़ोन का नंबर बता रहा हूँ क्योंकि बलूचिस्तान जा रहे हैं। भाई का नंबर दे देता हूँ 0334 14 10 439 और एक मेरा अपना यू फ़ोन का नंबर है 0330 31 29 735। ये मेरा नंबर है। तो शुरू करेंगे अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करेंगे। मेरा यू फ़ोन का नंबर दोस्तों ये ऊपर है 0330 31 29 735। तो शुरू करते हैं अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करते हैं। पूरी वीडियो देखें, अच्छी अच्छी बातें होगी और आज अच्छा शौक करेंगे। रमज़ान की ऑफ़र है इंशाल्लाह, यकीनन आपको आज ऐसा सौदा दूंगा। जो भी नया दोस्त फार्म बनाना चाहते हैं तो 2 रेवड़ मेरे पास आए हैं। अगर 2 ही एक ही बंदा लेता है तो उनका भी बेहतरीन समझो VIP समझो काम होगा। लाखों करोड़ों रुपए आप लोगों ने नुकसान कर लिया। आज अख्तर गोट फार्म मैं आपको दावे से कहता हूँ कि मैं आप लोगों को सोना खजाना दे रहा हूँ इंशाल्लाह। बड़ी बात अल्लाह पाक की और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। मगर आज मेरे पास जो माल आया हुआ है यकीनन फ़ायदे वाला है। तो शुरू करते हैं जी दोस्तों। तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो आज माशाल्लाह एक मेरे पास राजनपुरी का टोला आया है पूरा बकरियों का। माशाल्लाह देखें दोस्तों, एक से एक सारी मुंडियां, वो भी 2 दांत 4 दांत, कोई खीरी है दोस्तों। कलर चेक करें दोस्तों, सारी मुंडियां एक से एक दोस्तों। जो भी फार्म वाला देखना मेरी वीडियो देख रहा है, जो भी दोस्त मेरी वीडियो देख रहे हैं उनके लिए बेहतरीन मेरे पास तोहफे आए हैं दोस्तों। बहुत नुकसान आपने उठाया, आज अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर भाई आपको गारंटी वाला सौदा दे रहा है, वो भी फ़ायदे वाला। ये है कि 2 नंबर नहीं जो दिखाए एक और भेजे कोई और। अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर भाई के पास ये नहीं काम है। ये मुंडियाँ सारी तोते नाक वाली देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों नागरा, और इनके साथ एक ये बीडर है दोस्तों। ये देखें ये बीडर है माशाल्लाह, 2 दांत बकरा बीडर इनका मुंडा, और एक सामने काली बकरी जा रही है। एक से एक बकरियाँ हैं दोस्तों। क्वालिटी चेक करें दोस्तों, और रेट भी ऐसा बताऊंगा कि दोस्तों आधी कीमत में। ये जिससे मैंने माल उठाया है दोस्तों तो मुझे वारे में मिला है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप लोगों को भी वारे में दूंगा। मैंने वायदा किया है कि मैं रमज़ान के महीने में आपको अच्छी ऑफ़र और अच्छा शौक कराऊंगा, क्योंकि कम मजदूरी खाऊंगा, अच्छी खाऊंगा दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये 11 जानवर हैं, 10 बकरियां, 1 बीडर, 11 के 11 कट्ठे दोस्तों दूंगा। किसी दोस्त को चाहिए, रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी, क्योंकि रेट ही मैं ऐसा बोलूँगा कि तो कमी आप लोग करोगे ही नहीं इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म, और करनी भी नहीं है दोस्तों। 1 रुपये की गुंजाइश नहीं है। सिर्फ और सिर्फ 35,000 रुपये का पुट्ठा, 35,000 में आपको मिल रहे हैं दोस्तों 11 जानवर, उसमें से 1 बकरा, ये मुंडा, और बकरियाँ सारी देखें कलर एक एक करके, इधर इधर लें एक एक करके। ये देखें दोस्तों, यहाँ छोड़ दे, जाने दे। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों तोते नाक वाली, सब 2 दांत 4 दांत इस तरह है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों नंबर 0334 14 10 439। ये नंबर भी मेरा खुला होगा 0330 31 29 735। ये नंबर भी मेरा खुला होगा दोस्तों, क्योंकि आज माल मुझे वारे में मिला है तो दोस्तों वारे में दे रहा हूँ। अगर ये मैं 50,000 भी बोल सकता था, आखिरी 45 भी बोल सकता, मगर नहीं दोस्तों, क्योंकि मुझे रोज़ इसमें भी 35,000 में मिल रही है। तो ये है कि मैं नाजायज़ नहीं करना चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वायदा किया शौकीनों को कि शौकीनों को शौक कराऊँगा। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 35,000 में पुट्ठा है। किसी दोस्त को चाहिए जाने दे। और एक पट देखें दोस्तों, ये आ गई, ये देख लें दोस्तों, ये देखें दोस्तों। ये स्क्रीन पर भी नंबर लिखा होगा, उसमें भी रब्ता करें। किसी दोस्त को चाहिए तो ज़रूर रब्ता करें। 1 जानवर 35,000 रुपये का पुट्ठा है दोस्तों, कमी पेशी नहीं होगी। किसी दोस्त को चाहिए, जो भी नया फार्म खोलना चाहते हैं, आज मेरे पास फ़ायदे वाले जानवर आए। नुकसान तो आप लोगों ने बहुत उठाया बकरियों में, बकरों में, सब में, मगर आज आप लोगों के लिए मैं पट्ठे लाया हूँ, कोई बुढ़ी बकरियाँ नहीं लाया हूँ दोस्तों। तो किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें दोस्तों। एक एक करके दिखाता हूँ, ज़रा दिखाया भी है आपको। तो आइए देखते हैं मज़ीद यहाँ से आपको शौक क्या कराता हूँ। जाना नहीं, वीडियो पूरी देखना, क्योंकि अभी और एक मेरे पास धमाका और भी है दोस्तों इंशाल्लाह, वो भी आपको दिखाता हूँ। एक ही बंदे का माल है, 11 ये है 11 वो है। किसी दोस्त को चाहिए 22 जानवर, किसी को भी चाहिए थोड़ी बहुत 22 जानवर में कम कर लूँगा। अलग से कोई टोला लेगा ये तो इनमें कमी पेशी नहीं होगी। इधर जाने दे। ये देखें दोस्तों, सब चल फिरने वाले, खाने पीने वाले दोस्तों को। ये नहीं है कि दिखाया एक। पंजाब वालों को भी मैं चैलेंज करता हूं दोस्तों, इस रेट में कोई जानवर दे और ये मुनासिब रेट में कोई दे, इसको मैं सलाम करूंगा दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में ये आपको जानवर मिलने। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए भी रब्ता करें। ये देखें दोस्तों,
जी दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह, आज मेरे पास मक्खा चीनियों का रेवड़ आया है, वो भी असल क्वालिटी में जंबो साइज़ की बकरियां। दोस्तों माशाल्लाह, ऐसा चीज़ आज लाया हूं, आप दोस्तों को दिल को जीत लेगा इंशाल्लाह। 10 बकरियां और 11वां नर इनका बकरा है दोस्तों। सब 4 दांत 6 दांत हैं और 2-3 बकरियां तैयारी पे, बकाया कोई 2 महीने की लगी हुई है, कोई ताज़ी लगी हुई है। मगर दोस्तों आज मेरे पास वो चीज़ें आई है जो आप लोगों की दिल पसंद है। आप लोगों ने तो बहुत नुकसान उठा लिया बकरियों में, बकरों में, मगर आज मैं आपको वो चीज़ ला के दिखाया हूँ कि इंशाल्लाह आप लोगों को फ़ायदा होगा, जिससे आप अपने इनके बच्चों के पैसे में, एक बच्चे के पैसे ले रहा हूँ, बकरी का पैसा नहीं ले रहा हूँ, सिर्फ जो बच्चा पैदा होगा उसके पैसे लूँगा। जिसने लिया था ये माल, उसका तो दोस्तों बहुत नुकसान है, क्योंकि उसने उसके मजदूर की वजह से माल सारा बेचा है। मुझे कम मिला है तो इंशाल्लाह आप लोगों को भी कम दूंगा, मेरा वायदा है दोस्तों। बकरियों का वजन देखें ज़रा, एक एक करके दिखाएं दोस्तों को, ये देखें ज़रा माशाल्लाह, एक एक करके बकरी दिखाता हूँ। सब नक्कोड़ वाली असल मक्खा चीनी, ये देखें, उसको जाने दो उधर। ये मुंडी बकरी बिल्कुल तैयारी पे है दोस्तों, तकरीबन 15-20 दिन लगी बच्चे देने में, बिल्कुल तैयारी पे दोस्तों। और इनका नर ये खीर है, ये देखें दोस्तों, जंबो साइज़ की दोस्तों। ये 3 महीने की बकरी, 2 महीने लगी बच्चे देने में दोस्तों। ये देखें, सारी एक से एक क्वालिटी बकरियां, सारी एक से एक दोस्तों। और ये बकरियों की नस्ल के पैसे मैं आप लोगों से नहीं लूँगा, मैंने वायदा किया मैं रमज़ान के महीने में आप लोगों को ऑफ़र अच्छी दूंगा दोस्तों। ये देखें, नंबर जो स्क्रीन पर चल रहा होगा दोस्तों, उस पर ही रब्ता करना, क्योंकि आज मैं 2 नंबर लगाऊंगा। एक नंबर अगर बंद होगा तो दूसरे पे ट्राई कर लोगे ना आप लोग दोस्तों। ये देखें दोस्तों, बकरी जंबो साइज़ की बकरियां, सारी एक से एक। अक्सर लोग बेईमानी करते हैं, आप पंजाब के दोस्त देखो, वीडियो देखो, दिखाते एक है, भेजते कोई और। अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरे पास काम नहीं है दोस्तों, आप लोगों को क्लियर चीज़ दे रहा हूँ, जो चीज़ नज़र आ रही है वही चीज़ आपको दे रहा हूँ। ये देखें, कलर चेक करें दोस्तों, ये नर इनका दोस्तों, वो भी खीरा है दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों, ये बकरी भी तैयारी पे दोस्तों। अभी बकरी ज़रा बाहर निकाल के, अभी रेट सुनोगे दोस्तों आप लोग हिल जाओगे कि अख्तर भाई आप झूठ तो नहीं बोल रहे हो, फ्रॉड तो नहीं कर रहे हो। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह इन डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान वालों की तरह ये फ्रॉडी वाला काम नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह जो चीज़ दिखाता हूँ वही चीज़ भेजता हूँ, अख्तर गोट फार्म का काम है दोस्तों। मैंने इससे पहले जो आप लोग को राजनपुरी दिखाई थी, वो भी मेरे पास वारे वाला माल है और ये वाला भी वारे वाला माल है। तो दोस्तों इंशाल्लाह रेट सुनोगे हैरान, सिर्फ और सिर्फ 45,000 रुपये का पुट्ठा, आधी कीमत में मिल रहे हैं दोस्तों आपको ये जानवर, आधी कीमत में, सिर्फ और सिर्फ 45,000 में 11 जानवर। अपना फार्म खोलो, किसी की मोहताजी नहीं होगी दोस्तों, कहीं पे आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, ना फराटियों से बचो, फराटियों से भी बचो और अपना ये काम देखें दोस्तों। इनके 2-2 बच्चे आ गए, आपके पैसे आ गए। मैं ये नहीं बोलता हूँ 4-4 5-5 बच्चे देती हैं, अक्सर वीडियो पंजाब के आप लोग देखते हो तो बोलते हैं 5-5 किलो दूध देती है, 6-6 किलो, वो मेरे पास झूठ नहीं है। मैं आपको बोलूँ 4-4 बच्चे देती है, 5-5, मगर 2-2 बच्चे देती है बकरियाँ। ये खानदानी बकरियाँ दे दी, 2-3 बच्चे देती है, ज़्यादा नहीं देती है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह, सिर्फ और सिर्फ 45,000 रुपये का पुट्ठा। ये देखें दोस्त, 10 बकरियाँ 11 बकरा, और ये भी 11 जानवर। इससे पहले मैंने राजनपुरियाँ लगाई, वो भी 11 हैं दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें। ये एक एक बकरी ज़रा देखें माशाल्लाह, वज़न देखें, खूबसूरती देखें, नकोड़ा चेक करें। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें। रेट एक ही है दोस्तों, कमी पेशी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ 45,000। अकाउंट नंबर मेरे से मंगाएं, पैसे लगाएं और ये सुजुकी लोड करके आपको मैं अपने फार्म, जहाँ भी आपका फार्म होगा वहाँ पे आपको पहुँचा के दूंगा। आज सिर्फ एक आप लोगों के लिए VIP ऑफ़र में और भी करता हूँ। मैंने कभी भी कार को फ्री नहीं किया, मगर मेरा ये वायदा, इनमें मैं आपको सुजुकी लोड करा के दूँगा, उसमें किराया आपका नहीं लगेगा। सिर्फ और सिर्फ 45,000 में किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए भी रब्ता करें। तो मज़ीद देखते हैं यहाँ से आपको शौक़ क्या करा, तो जाना नहीं, पूरी वीडियो देखना। अभी और भी जानवर कुछ हैं, उनका भी शौक़ कराता हूँ दोस्तों आप लोगों को। ये देखें दोस्तों, ये देखें, सिर्फ और सिर्फ 45,000 में लूटो दोस्तों आज। जी दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह, आज मेरे पास पंजाब के तोहफे आए हैं VIP क्वालिटी में दोस्तों, पंजाब के बड़े एक नंबर क्वालिटी की बकरी है दोस्तों, और एक नंबर का ये माशाल्लाह बकरा है। ये मुंडा है और ये छोटे सींगों में दोस्तों, इसके बिल्कुल छोटे कान है, बिल्कुल तैयारी पे दोस्तों। देखें, चड्डा बिल्कुल कंप्लीट आ गया दोस्तों। रेट एक ही होगा, कमी पेशी ज़रा चलें आगे जाने दें। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, जूम करके नहीं बना रहा हूँ दोस्तों, जो चीज़ दिखा रहा हूँ वही चीज़ है। अक्सर आपको पता है लोग एडिटिंग करते हैं और जूम करते हैं, मेरे पास वो काम नहीं है। ये देखें दोस्तों, अपने कैमरे का बनाता हूँ वीडियो, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। एक बकरी पड़ेगी आपको ये 45,000 में, बकरा पड़ेगा 40,000 में। और ये अगर किसी और के पास होता है तो उसका 70,000 मोल होता है। ये नस्ल ही कुछ ऐसी है दोस्तों,
बकरी आपको पड़ेगी 45,000 में। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। बिल्कुल एक नंबर बकरी है दोस्तों। कान देखें, बकरी पकड़े इधर दिखाएं, ये देखें दोस्तों, बिल्कुल जीरो साथ दोस्तों बकरी है माशाल्लाह, असल भरी इधर जाने दे। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। ये देखें बिल्कुल तैयारी पे दोस्तों, 45,000 में दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। बकरा चाहिए 40,000 में, बकरी 45,000 में। किसी दोस्त को चाहिए स्क्रीन पर नंबर लिखा होगा उस पर ही रब्ता करना है दोस्तों। जी दोस्तों माशाल्लाह एक जंबो साइज़ की बकरी आई है नागरा मेरे पास लंबे थनों में दोस्तों। ये भी माँ लोग के बकोल लगी हुई है मगर मेरा खाली का सौदा है दोस्तों। मगर बकरी जंबो साइज़ की है। किसी के पास अच्छा बीडर है तो दोस्तों ये बकरी मालिक ने 1,10,000 रुपये की ली थी मगर वो मजदूर की वजह से सारा माल बेचा है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं है। दांतों में 6, सिर्फ और सिर्फ 35,000 में। 35,000 में आपको गोश्त के भाव में नस्ली बकरी माल मिल रहा है दोस्तों। ये कट्टू के रेट में आपको मिल रहा है नस्ली माल, सिर्फ और सिर्फ 35,000 में। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। एक चमड़े का टीका लगाएं और ये 35,000 वाला बकरी आप 80,000 में ले जाएं। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। सिर्फ 200 रुपये का चमड़े का टीका लगाएं, यही बकरी आपका 2 महीने का 80,000 हो जाएगा इंशाल्लाह। ऐसा बकरी है सिर्फ और सिर्फ 35,000 में। तो आइए मज़ीद देखते हैं आपको शौक क्या कराता हूँ। उसके चड्डा देखें, चड्डे से पता पड़ता है ये ख़ानदानी बकरी है। सिर्फ और सिर्फ 35 दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह आज मेरे पास 2 बच्चे आए हैं। काफ़ी तो बोलते हैं छोटे बच्चे चाहिए, खुला छोड़े इनको। और रेट भी ऐसा है कि दोनों एक ही घर पे चले जाए। अक्सर जिनको बच्चे तंग करते हैं बाबा बच्चे लेके तो बच्चे लेके, तो आज मेरे पास VIP 2 बच्चे आए हैं दोस्तों। पकड़े ज़रा, पकड़े ले। एक ये रहा दोस्तों और एक ये आराम से रखें, आराम से। एक ये रहा, ये देखें दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ जोड़ी के 15,000, जोड़ी के 15,000 दोस्तों। एक ये और एक ये जा रहा है। सिर्फ और सिर्फ 15,000 में दोनों खाने पीने वाले बच्चे फ्री में मिल रहे हैं दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 15,000 में। 25,000 वाला जोड़ा सिर्फ और सिर्फ 15,000 में। तो दोस्तों वीडियो का एंड हो गया। दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह पाक आप लोग के बच्चों का साया आपके ऊपर रखे और बच्चों का साया ज़िंदगी भर आप लोगों पर रखे। सदा आबाद हैं, आबाद रहें। तो ऐसी वीडियो दिखाता रहूँ, ऐसा शौक कराता रहूँ। वीडियो पूरी देखने आज इंशाल्लाह मज़ा आएगा दोस्तों। यकीन करो, दूसरों को शेयर करें ताकि, और डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान की लोकेशन से बचें। क्योंकि अभी जैसा मैं आपको ये माल दिखा रहा हूँ वो भी ऐसा ही माल दिखाते हैं मगर वो उनका होता नहीं है। आप जिससे भी लेते हो वीडियो कॉल पर देखें, तसल्ली करें, फिर पैसे दें। ऐसे किसी को पैसे नहीं दें। अपने बच्चों के पैसे किसी और के हवाले मत करें। तो वीडियो एंड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।